अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। इन्फिनिक्स हॉट 9 प्ले और हॉट 10 प्ले, इनमें स्लो साउंड का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आया है और इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन लाया हूँ मैं। वीडियो को एंड तक देखें। तो ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक दें, कमेंट्स दें और सब्सक्राइब करें चैनल को, और कमेंट्स करके ये ज़रूर बताएं अगर आपका मसला मेरी वीडियो देखकर हल होता है तो। ठीक है। अच्छा, इसमें ये आपको हॉल नज़र आ रहा है जो मैं ट्यूज़र यहाँ टच कर रहा हूँ। ठीक है, ये छोटा सा जो हॉल है यही इसका सॉल्यूशन है और ज़बरदस्त सॉल्यूशन है। मेरा तजर्बा है इसमें, इसका और कोई सॉल्यूशन मिला नहीं अब तक और यही इसका कामयाब और ज़बरदस्त तजर्बा रहा। अब तक जितने भी कस्टमर्स को ये काम करके दिया है वो अभी तक खुश हैं और दोबारा कोई कंप्लेन नहीं आई। इसमें स्लो साउंड का प्रॉब्लम आ जाता है कुछ टाइम चलने के बाद। ठीक है, और हर लिहाज से इसको चेक किया गया है लेकिन इसका साउंड नहीं तेज़ होता। आप हल्का सा इसका बैक कवर उठाएं तो इसका साउंड ज़बरदस्त आएगा और जैसी बैक कवर वापस पैक करेंगे तो साउंड कम हो जाएगा। ठीक है, तो इसमें आपको ब्लेड की मदद से हल्का सा होल करना है बैक कवर में। ठीक है, और ये आप देख सकते हैं, मैं आपको बजा के दिखाता हूँ। ये बिल्कुल स्लो बज रहा है क्योंकि मैंने ऊपर फिंगर रखी है। ठीक है, जब मैं फिंगर को हटाऊँगा तो फिर आप सुनिएगा। अभी भी आप सुन रहे हैं और उससे एक बात भी सुनिएगा कि आवाज़ में कितना फ़र्क आया। अब आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं आवाज़ कैसी आ रही है। ये तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।